हेलो दोस्तों, हम ये सी देखने आए थे जिसमें प्रॉब्लम ये है कि सुन सकते हैं आप कितने तेज़ आवाज़ कर रहा है ये आवाज़ कहाँ से है। मैंने पूरा बॉडी उतार के देखा फिर भी ये आवाज़ आ रहा है। तो हमने क्या किया, ब्लोअर निकाला तो देखा कि ब्लोअर का अंदर का जो रबड़ होता है मोटर में ही छूट गया था इसका बूस। हम क्या करें, नया ब्लोअर लगाए हैं और इसको चालू करके देखते हैं कहीं मोटर से आवाज़ तो नहीं आ रहा है। वैसे तो मैंने मोटर चेक किया था बट आवाज़ नहीं आ रहा था। अभी क्या करता हूँ, ब्लोअर चला के उसके बाद देखता हूँ कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो नीचे ही इसको चालू किया जाएगा। ये देखिए चालू हो गया अपना, आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रहा है। तो ये ब्लोअर का ही आवाज़ था। अब हम पूरा फिट करके उसके बाद देखेंगे कि आवाज़ तो नहीं आ रहा है। ये हमने फिटिंग कर दिया। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।